क्या स्टूडेंट्स, क्या टीचर्स, सभी की जुबान से ये वाली गलती अक्सर सुनने को मिलती है, वर्ब इज और वर्ब कंसिस्ट को इकट्ठे रखा जाता है। पिछली वीडियोस के अंदर मैं आपको बता चुका हूं कि दो फर्स्ट फॉर्म्स इकट्ठी सिर्फ उसी सूरत में आ सकती हैं कि जब हेल्पिंग वर्ब डू या मॉडल वर्ब हो, अदरवाइज कोई सिचुएशन नहीं है। जैसे माई ब्रेकफास्ट इज कंसिस्ट ऑफ टी एंड ब्रेड। अब यहां पे गलती क्या है कि इज और कंसिस्ट दोनों फर्स्ट फॉर्म्स हैं और इकट्ठी नहीं आ सकती, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे कुछ अननेसेसरी है, कुछ रिडंडेंट है, और वो क्या चीज है, यहाँ पे इज है। इज को हटाइए और आपका जुमला दुरुस्त हो जाएगा। माई ब्रेकफास्ट कंसिस्ट्स ऑफ टी एंड ब्रेड, या जो भी चीज आप उसमें ऐड करना चाहें। तो ये उसूल याद रखिए कि कंसिस्ट के साथ किसी भी दूसरे वर्ब की जरूरत नहीं होगी प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर, ये अकेला ही काफी है। मजीद सीखने के लिए हमारे इंस्टीट्यूट पाकिस्तान स्कूल ऑफ लिंग्वा फ्रैंका को ज्वाइन कीजिए। थैंक यू।